कहते हैं सफलता त्याग मांगती है। कपिल शर्मा, जिनको आज दुनिया जानती है, कॉमेडी के बादशाह कपिल शर्मा को आज कौन नहीं जानता। शुरुआत के दिनों में इनकी हालत बहुत बुरी थी। कम उम्र में कैंसर की वजह से इन्होंने अपने पिता को खोया। उनके पिता एक हेड कांस्टेबल थे। वे चाहते तो उनकी जॉब ले सकते थे, लेकिन उन्होंने हमेशा अपना पैशन चुना। शुरुआत के दिनों में उन्हें कॉमेडी लाफ्टर चैलेंज में रिजेक्ट कर दिया गया, लेकिन उसके बाद भी कभी हिम्मत नहीं खोए। हालात इतने बुरे थे कि इन्हें देख के खुद